आप बुलडोजर बाबा, ये सब आपके साथ, आपके नाम के साथ जुड़ा हुआ है। और 2022 आते आते योगी जी को बुलडोजर बाबा के नाम से जाना जाने लगा, क्योंकि ये माफिया जितने भी ब्लैक मनी इकट्ठा करते थे उसे रियल एस्टेट में डंप करते थे। इनकी करोड़ों की प्रॉपर्टी थी। तो ऐसे में अतीक अहमद हो, चाहे विकास दुबे, तार अंसारी, इन सबकी प्रॉपर्टी को सीज किया गया और यहाँ पे बुलडोजर चलाए गए। हमने तो पहले ही दिन कहा था कि अपराध और अपराधियों के प्रति जीरो टॉलरेंस की नीति के तहत सरकार कार्य करेगी। आवश्यकता पड़ी तो बुलडोजर चलाने में भी कोई गुरेज नहीं बरती।